आओ मैं बोझ गराता हूँ, भीम पुत्र घटोत्कच की गाथा तुम्हें सुनाता हूँ। रात्रि में कौरव ने रण किया, युद्ध लड़ने को विवश किया। तब रखने पिता की शान हिडिंबा पुत्र घटोत्कच आया। अरे घटोत्कच का रूप देख कौरव में भय की लहर उठी। दीपर्वस्थिति बुझाए विशाल, कौरव सेना विसर्रा उठी। अरे भीष्म से द्वेष रख कौरव में आए असुर, आला युद्ध का वध किया। जो भी हो पिता के विरुद्ध उसका मैंने संहार किया, कि जो भी हो पिता के विरुद्ध उसका मैंने संहार किया। आंख मेरी गड़ गई, अरे आंख मेरी गड़ गई, दुर्योधन को जो देख लिया। मां द्रौपदी का अपमान याद कर रक्त मेरा खौल। हिमालय का लेकर हिमपात, मेघों का घर व्रजपात, क्रोध से जल रहा था, वृषभ के नेत्र से कमला था। देखकर ऐसा विनाश दुर्योधन भय से कांप पड़ा, दुर्योधन से पूछे बार बार कौन काल है, टूट पड़ा। राक्षस तो मेरे पक्ष में भी थे, कि दुर्योधन कहता है कि राक्षस तो मेरे पक्ष में भी थे, पर ऐसा विनाश कौन मचाता है। क्रोध जो इसके मुख पे है, डर मुझे क्यों अब आता है। और दुर्योधन को बचाने खातिर कर्ण बीच में आ गया, किंतु अर्जुन के वचन के खातिर कर्ण को उसने जीवन दान दिया। और इस बात पर गौर करिएगा, हाथ में ही तो पकड़ रखा था मसल देता, कौन भला उसका क्या कर लेता। पिता के वचनों को मान दिया, दुर्योधन को भी उसने जीवन दान दिया। देख ध्यान को भंग, कर्ण ने प्राणघाती अमोघ छोड़ दिया। अरे धर्म युद्ध को लड़ा घटोत्कच, पिता का प्रेम ना पा सका था, पर मरते हुए भी कर शरीर विकराल, पिता पर अपना कर्ज छोड़ गया था असुरों का मान बढ़ाया, मृत्यु को उसने वर्ण किया। देकर अर्जुन को अभय दान इतिहास में अमर हो गया। जय श्री कृष्ण।